ढाबारू जबत हला विपुल परिमाण कब्जा। जो ढाबारे आपण बसे नियति खाद्य खाती से ही ढाबारू जबत होइछे कब्जा। खोर्धा 16 नंबर जातीय राजपथ कड़े थिबा पंडित ढाबारू विपुल परिमाण नकली कफ सिरप जबत होइछे। जिला अबकारी विभाग और सदर थाना पुलिस मिलित चढ़ाऊ बेले एसबू जबत होइथिबा अबकारी विभाग पक्षरु कहाଯାଇଛି। अबकारी विभाग को मिलिथिबा सूचना अनुसार प्रथमे ढाबा बाहर थिबा एक कारु कफ सिरप जबत होइतला। परे ढाबा भितरे एक स्टोर रूम रु मध्य कफ सिरप जबत होइतला अबकारी विभाग। तेबे संक्रांत रे ढाबा मालिकक सहित 2 जन को गिरफ्त करिछि अबकारी विभाग। गिरफ अभियुक्त हेले ढाबा मालिक देवरंजन दास और विश्वरंजन खुंटिया। एमाने 2 जन एही व्यवसाय करुथिबार अबकारी विभाग कहिछि। एसबु कोडियन फॉस्फेट 450 बोतल और एस्कॉप 450 बोतल जबत होइछे। एनडीपीएस एक्ट 20C अनुसार एमानंकु कोर्ट चालान करा जायछे। सहीपरि एमाने केबेठारु एही बेआईन व्यवसाय करुथिले और केबेठारु एसबु आनिथिले से नै अधिक तदंत करुछि अबकारी विभाग। गतकाली आमे एक्साइज रो पूरा टीम सदर मोबाइल पूरा टीम आउ पुलिस टीम सम्मिलित भाव में पेट्रोलिंग कला बेले संध्या बेले आमर गोटे इनफॉरमेशन मिलला जे पंडित ढाबा जो अच्छी ता पाखरे गोटे कार अच्छी सेठी आमर अच्छी किछि कफ सिरप नहीं से रखी बोलिकी तो आमर तुरंत जाइए सेठी जते रेड कराला सेते सेठी आसामी विश्वरंजन खुंटिया थिला आउ से कार रु किछि जबत हला परे कार पाखरे जो गोटे स्टोरेज रूमटा थिला से स्टोरेज रूम को आमको देखा सर्च कराला सर्च कला से भी कोडेन फॉस्फेट मिश्रित जो कफ सिरपटा मिलता आउ तापरे से ताको अरेस्ट करके आणला परे आमे फर्दर इन्वेस्टिगेशन रे जानलु जे पंडित ढाबार जे मालिक देवरंजन दास से जो कोठरीटा थिला स्टोर रूमटा सेटा तांकर स्टोर रूम आ से माने 2 जण बोथ विश्वरंजन खुंटिया और देवरंजन दास 2 जण मिसिकरी ए कोडेन फॉस्फेट कफ सिरप बिजनेस करचंती जोटा एनडीपीएस आईन अनुसार धर्तव्य अपराध तो से आमर कोडेन फॉस्फेट टोटाल लिकारेक्स टी बोली गोटे बोतल जोटा कफ सिरप से 450 बोतल बाहरला आउ एस्कॉफ सेटा भी 450 बोतल बाहरला टोटाल मिसिकरी आमर 900 बोतल बाहरला। खोर्धारू गोपाल कृष्ण प्रधान को रिपोर्ट प्रतिदिन। बेक पिठी अंटा आंठू आदि समस्त दरजर एकमात्र तैल श्री संजीवनी पेन रिलीफ ऑयल। श्री संजीवनी लगैले जमा बिंदीवनी। श्री संजीवनी पेन रिलीफ ऑयल हर दर्द को समझे, रखे सबका ख्याल।